जल के अणुओं को तोड़ना बहुत आसान है। इसके लिए आपको एक सिंपली ग्लास लेना है जिसमें पानी हो और एक बैटरी लेनी है। बैटरी में प्लस टर्मिनल और माइनस टर्मिनल 2 होंगे। इसके लिए हम एक बैटरी का कनेक्टर और साथ में 2 इलेक्ट्रोड के रूप में पेंसिल सेल अंट का इस्तेमाल करने वाले इसे हम कनेक्ट कर लेते हैं। कनेक्ट करने के बाद एक को पॉजिटिव और दूसरे को मैं नेगेटिव टर्मिनल बनाने वाला हूँ और इस तरह से इसको कुछ इस तरह से कनेक्ट करेंगे। धीरे धीरे आप देखेंगे कि यहाँ पे यानी कि इसके एक टर्मिनल पे हाइड्रोजन गैस बाहर निकल रही है और जब कोई माचिस की तीली जला के आप इसके पास ले जाएंगे तो फट के आवाज़ बंद हो जाएगी।